हाय गाइस। तो गाइस आज बात करेंगे हम टीवी सीरियल्स की ट्यून्स की। तो गाइस यार इनके पास एक ही ट्यून होती है और वो ट्यून पता क्या होगी? वो ट्यून होगी ये। तो गाइस यार ये हर एक इंसिडेंट पर यही ट्यून लगाएंगे अब, जैसे हाथ से कप गिरकर टूट गया। अगर 99 नंबर पर गोटी को सांप ने डस लिया, कंप्यूटर ने तुम्हारी गोटी काट दी, पति के कच्चे में छेद निकला, बस कर यार अभी चुप हो जा वरना चप्पल उठा के मारूंगा। मैं कसम से मैं बता रहा हूँ यार, चुप हो जा चुप हो जा चुप हो जा। रुक, तू ऐसे चुप नहीं होगा, रुक तेरे को बताती हूँ। तो गाइस यार इस ट्यूनिंग की वजह से मेरे फोन की बैंड बज गई। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बाय।